हरी भरी जंगल की सुबह एक बड़ा हाथी नदी के किनारे पानी पी रहा है। उसी पेड़ पर एक छोटी चिड़िया अपना घोंसला बना रही है। अचानक तेज हवा चलती है, चिड़िया का घोंसला नीचे गिर जाता है और अंडे टूटने लगते हैं। चिड़िया रोने लगती है। हाथी तुरंत अपनी सूंड से टूटी टहनियां उठाकर नया घोंसला बनाता है। चिड़िया खुश होकर उसके सिर पर बैठ जाती है। वो गुनगुनाती है, दोस्ती बड़ी हो तो आकार नहीं देखा जाता। हाथी मुस्कुराता है, सही कहा छोटी, पेड़ों के बीच सूरज चमकता है।